आज मैं आपको गुड़हल की कटिंग से नया पौधा बनाना सिखाऊंगी, वो भी बहुत आसान तरीके से। सबसे पहले 5 से 6 इंच की हेल्दी कटिंग लेंगे जिसमें कम से कम 2 से 3 नोट्स होने चाहिए। उसके बाद हम मिट्टी रेडी करेंगे। मिट्टी में मैंने बालू और थोड़ी सी मिट्टी ऐड करी है और ये वेल ड्रेनेज मिट्टी रेडी हो जाती है। उसके बाद हम एलोवेरा लेंगे और एलोवेरा को सारी कटिंग्स में लगा देंगे और फिर इन कटिंग्स को हम प्लांट में लगा देंगे। फिर हम इसे में अच्छी तरीके से पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद इसे हम छांव में डालेंगे और फिर हम 1 से 2 वीक का हम वेट करेंगे। ऐसे ही आसान प्लांट टिप्स जानने के लिए फॉलो करें।